आज बर्ड लेके आए हैं, 6 बर्ड। दोस्तों क्या हाल चाल, उम्मीद करता हूँ कि आप सब हर वाफियत से होंगे, मेरे व्लॉग्स को एंजॉय कर रहे होंगे। और कल हम गए थे खम्बी एक ज़ू पे, और आज हम जा रहे हैं झेलम। उधर एक बर्ड शॉप पर जाना है, गौर ने देने हैं अपने पैरट्स ना कॉकटेल हैं जो उनसे, वो उसने उधर सेल करने हैं। तो अभी उधर चलते हैं, आपको उधर की ना जो सी शॉप है उसका विज़िट कराएंगे और बाकी बर्ड्स के रेट बताएंगे कि किस रेट पर बर्ड्स अभी मिल रहे हैं। और अभी चलते हैं गौर के घर, और जैसे गौर को लेके और उसके पैरट्स को लेके फिर उधर से चलते हैं झेलम की तरफ। तो फ्रेंड ये हैं गौर के तोते, ये रहा है दोनों, ये देख रहे हैं आप, ये दोनों सेल कर रहे हैं। और ये कोई स्पेशल किस्म की ब्रीड है, कि किसी को पता हो तो मुझे भी बता दें ये कौन सी ब्रीड है। ये देखें जी, स्पेशल ब्रीड है ये। तो फ्रेंड्स मौसम देखें माशाल्लाह कितना प्यारा हो गया है। और अभी हम अपने गांव से निकल के ये बरवाल गर्मी वाली साइड पे आ गए हैं। एक साइड पे देखें धूप में निकली हुई सूरज है, और दूसरी साइड पे देखें बारिश है। और ये सारी फसल जो उसी वाटरमेलन की लगी हुई, और इंशाल्लाह आपको इधर लेके आएंगे एक दिन, वाटरमेलन इधर दिखाएंगे। ये देखें कितने ज़्यादा वाटरमेलन इधर लगे हुए बड़े बड़े। तो ये इंशाल्लाह आपको ना कुछ दिन तक इंशाल्लाह इधर का विज़िट कराएंगे और आपको चेक करवाते हैं फिर कितना प्यारा इधर का व्यू है। और ये हम अब आ गए जी मेन रोड पे, ये देखें जी। तो अभी हम जा रहे हैं झेलम की तरफ, और रोड बहुत ज़्यादा ख़राब है, जहाँ पे इतने ज़्यादा टूट फूट का शिकार है, बहुत ज़्यादा ना रोड है जो सा ये वाला। दूसरा तो अभी नया तैयार हो रहा है, वो इंशाल्लाह और 2 साल तक हो जाएगा। तो ये ज़्यादा ट्रैफिक अब इसी रोड पर ही होती है, जिसकी वजह से ये टूट फूट का शिकार है। यह जहर साहब की है जी, जहर मलक जहर वही दो रहे मलक एहसन वही साहब जी। तो ये देखें ये जा रही है क्रेन, और ये सिंगल रोड से लेके जा रहे हैं। अगर इधर कोई हादसा हो जाए तो उसके ज़िम्मेदार फिर यही होंगे। जैसा कि आप देख रहे हैं किस तरह इतनी बड़ी ये क्रेन है, और ये लोडर पर आके इधर से लेके जा रहे हैं जी। तो अभी हम सराय आलमगीर पहुँच गए हैं। अगर जान दे, ये मैं रोड की तरफ आ गए हैं ये। तो अभी जा रहे हैं झेलम की तरफ। सराय आलमगीर बर्ड शॉप है जो सी बहुत सी बंद, जिसकी वजह से अब झेलम जाना पड़ रहा है। वैसे भी झेलम हमने जाना था, अभी झेलम जा रहे हैं, लेकिन झेलम जाने से पहले अभी इधर से सराय आलमगीर गो पंप से इधर से ऑयल डलवाएंगे, और फ्यूल डलवाने के बाद फिर जाएंगे जी झेलम की तरफ जी। तो अभी झेलम के रास्ते पर हो गए हम, जा रहे हैं झेलम की तरफ।
तो अभी हम ये सिविल लाइन झेलम पर आ गए हैं। इधर बर्ड्स की शॉप है, अभी उधर जाना है। ये बर्ड्स लवर झेलम पर आए हैं और इधर माशाल्लाह बहुत बहुत प्यारे इनके पास परिंदे हैं, चूज़े, कबूतर। और ये देखें ये फैंसी कबूतर भी हैं, दूसरे उड़ान वाले भी हैं इनके पास। ये देखें फैंसी कबूतर भी हैं इनके पास। ये ना ये चूज़े हैं इनके पास और बटेर। ये लक्के कबूतर हैं ये वाले, ये उड़ान वाले हैं। ये केज भी हैं इनके पास पड़े हुए, मुख्तलिफ इक़साम के केज हैं। ये मुर्गे हैं इनके पास और मुर्गा ये बीमार लग रहा है मुझे। ये मुर्गी है नीचे एक। और ये बर्ड्स हैं इनके पास, ये ऑस्ट्रेलियन में। ये देखें उसके बाद ये भी ऑस्ट्रेलियन है। ये एग्जीबिशन में है, एग्जीबिशन है ये जो उनसे ये लव बर्ड है लुटीनों में। ये फिशर है ऊपर, ये देखें ये फिशर, ये कॉकटेल। उसके बाद ये भी कॉकटेल और दूसरे सही है केड़े ने फिंच। ये फिंच हैं जी, छोटी छोटी है फिंच है साई। लेमन डम है जी, ये भी फिंच है। और ये वाइट कॉकटेल है, ये ग्रे हैं और ये वाइट है। ये भी आगे चारकोल है और ये बाकी हैं लव जो ऑस्ट्रेलियन बर्ड्स हैं। ये देखेंगे ये भी है इधर ना, देखिए। और ये भी है इनके पास एक पैरेट दूसरा ग्रीन वाला। और ये है जिधर के ऑनर लव बर्ड झेलम। तो ये छोटे बच्चे हैं इनके पास राह के। ये आपको मिल जाएगा 3500 का एक बच्चा मिल रहा है इधर से, पीस एक पीस 3500 रुपये का। और वो खुमरे भी हैं इनके पास और केज मुख्तलिफ़ साइज़ के हैं। और ये इधर इनके पास बॉक्स भी हैं और इनके पास बहुत कुछ है, खुराक भी है। अगर कोई लेना चाहे तो इधर इनसे रब्ता करे, माशाल्लाह बहुत प्यारा रेट है इनके पास ना। तो अभी हम पहुँचे कराची नसीब बिरयानी पर और इधर से ये बिरयानी ली है, बिरयानी खाने लगी हैं। बहुत मशहूर बिरयानी है झेलम में इनकी ना, अभी झेलम में बैठे हुए हैं। तो अभी हम घर जा रहे हैं वापस रायलमगीर की तरफ और आपको रास्ते में फिर बाकी अपडेट देते हैं। और ट्रेन फिर से आ रही है और अभी वो आपको दिखाते हैं। तो ये ट्रेन आ गई अब दूसरी दफ़ा फिर, अब घर जा रहे हैं और जाते हुए ये दरिया झेलम के पुल पर जो सा नज़र आ रही है, ये देखें जी। तो अभी हम गौर के घर पहुंच गए और ये पैरेट्स लेके आए हैं और अभी ये इस केज के अंदर छोड़ने लगे हैं। ये मटकियाँ लगाई हैं अभी और मटकियाँ लगाने के बाद ये आज बर्ड लेके आए हैं, 6 बर्ड लेके आए हैं और फिर इंशाल्लाह जिस रह जाएंगे फिर और लेके आएंगे। ये देखें क्रेस्टेड में भी है, ये देखें ये क्रेस्टेड में है और ये एक येलो वाला क्रेस्टेड में है, वो जो उस आगे बैठा हुआ वो जो है वो वाला। और ये जो उसे ये रेड है इसमें, ये देखें जी। तो फ्रेंड्स अभी हम घर पहुंच गए हैं, गोर के घर बर्ड्स छोड़ दिए हैं। माशाल्लाह हमें बहुत मुनासिब रेट पर मिले हैं आज बर्ड्स ना। तो उम्मीद करता हूं कि आज का भी आपको व्लॉग बहुत पसंद आया होगा। तो मिलते हैं इंशाल्लाह अगले व्लॉग में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।